हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका यूजफुल टिप्स एंड ट्रिक्स फॉर होम चैनल में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे एक बहुत ही यूजफुल टिप। माइक्रोवेव में आलू उबालने का एक बहुत ही आसान सा तरीका आज हम देखेंगे। और इसके लिए हमने यहाँ पे लिया है 3 मीडियम साइज के आलू, जिसे हमने अच्छे से धो लिया है। अब नाइफ की हेल्प से इस आलू को हम कट्स लगाएंगे। आप चाहे तो फोर्क की हेल्प से इसके ऊपर आप होल्स भी बना सकते हो। तो कुछ इस तरीके से हमने इन तीनों आलू को कट्स लगा लिए हैं। अब हम लेंगे माइक्रोवेव बाउल और इसमें इन तीनों आलू को रखेंगे और इसके ऊपर हम डालेंगे पानी। जितने हमारे आलू है वो आलू अच्छी तरीके से डूबने चाहिए, इतना पानी हम इस आलू के ऊपर डालेंगे। अब इस आलू रखे हुए बर्तन को रखेंगे माइक्रोवेव में। कम से कम 10 मिनट के लिए हमें इसे माइक्रोवेव में रखना है। तो यहाँ पे 10 मिनट का टाइम हमने इसमें सेट कर दिया। अब माइक्रोवेव को स्टार्ट करेंगे और 10 मिनट के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। पूरे 10 मिनट अब हो गए हैं। अब माइक्रोवेव को हम करेंगे बंद और इसमें रखे हुए इस आलू के बर्तन को निकालेंगे। याद रखिए ये बहुत ही गर्म होता है, तो इसे बहुत ही आराम से आप निकालें। अब ये आलू काफी गर्म है, तो इस गर्म आलू को सबसे पहले हम प्लेट में निकालेंगे और हल्का ठंडा करने के लिए रख देंगे। फिर इसका छिलका हम निकालेंगे। अब इस आलू को हम थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये आलू पूरी तरीके से ठंडे हो गए हैं, तो इसका छिलका हम निकाल के देखेंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही इजीली इसका छिलका निकल रहा है। इसका मतलब अब ये पूरी तरीके से कुक हो गए हैं। इन्हीं आलू में से एक आलू को हम नाइफ से कट करके देख लेंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही इजीली ये आलू कट भी हो रहा है। इसका मतलब ये अंदर से पूरी तरीके से पका हुआ है। अगर आपको सुबह सुबह जल्दी किसी सब्जी के लिए आलू उबालना हो या फिर कभी पराठे के लिए भी आलू उबालना हो, तो आप माइक्रोवेव में सिर्फ 10 मिनट के लिए इस आलू को उबाल सकते हो। आप देख सकते हैं आपके सामने ही स्पून से हम इस आलू को मैश कर रहे हैं। वो बहुत ही इजीली और स्मूथली मैश भी हो रहा है। तो जब भी आपको किसी सब्जी के लिए या फिर पराठे के लिए आलू उबालना हो, तो कुछ इस तरीके से आप माइक्रोवेव में आलू को उबाल सकते हो। सो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा ये आज का तरीका अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर जरूर कीजिए। और अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब बटन के आगे दिए गए बेल बटन को प्रेस करना ना भूलिए, नए वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचने के लिए।